ये है श्वसारी रस, सर्दी खांसी में बहुत उपयोगी है। इसको प्रयोग करने के लिए इसको मैंने पहले से फाड़ लिया है। अब इसको एक बाउल में इसका पूरा पाउडर निकाल लें। पूरा उपयोग में नहीं निकालना है तो आधा निकाल लें। इसकी कम से कम 2 से 5 ग्राम मात्रा आपको एक बार में देना, ठीक है। अब ये मैंने निकाल लिया है लगभग 5 ग्राम। अब इस 5 ग्राम में मिलाएंगे शहद। शहद मिलाने के लिए ये 1 चम्मच शहद, थोड़ा और शहद मिलाएंगे। ये बस इतना शहद मिलाएंगे। शहद मिलाने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। रख देता हूँ शहद की, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे तब तक मिक्स करना है जब तक कि ये दोनों मिश्रण एक समान न हो जाएं। जैसे ही दोनों मिश्रण एक समान हो जाते हैं तो हम मिक्स करना बंद कर देंगे, क्योंकि अब ये दोनों मिश्रण धीरे धीरे एक समान होने लगे हैं। इस मिश्रण को सर्दी खांसी वाले जो मरीज हैं उनको चटा देना है। 2 ही खुराक में पूर्ण आराम लग जाता है। दोबारा सर्दी लगभग 1 साल तक नहीं होती। ये बन के हो गया आपका तैयार। ये इस मिश्रण को आपको चटा देना है। धन्यवाद।